न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल है। छत्तीसगढ़ के जिला कांकेरी में इंसानियत को शर्मसार करने वाला वाकया सामने आया, जहां एक शख्स ने अजदे को रस्सी से बांधकर अपनी मोटरसाइकिल के पीछे कई किलोमीटर तक सड़क पर घसीटा। इस वाकये की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है, जिसने अवाम और जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ के हामियों में शदीद गम व गुस्सा पैदा कर दिया है। वायरल वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि मोटरसाइकिल सवार बेरहमी से अजदे को खींचता जा रहा है। वीडियो देखने वाले सार्फिन ने इस बेज़बान जानवर के साथ होने वाले इस बर्बरियत की सख्त अल्फाज में मज़म्मत की और कहा कि मुजरिम को सख्त सज़ा देनी चाहिए। मुकामी ज़राए के मुताबिक ये वाक़या कानकेर के एक दही इलाके में पेश आया। वीडियो मंजरेआम पर आने के बाद न सिर्फ सोशल मीडिया सार्फिन बल्कि मुकामी लोग भी शदीद बरहमी का इजहार कर रहे हैं। अभी तक हुक्काम की जानिब से कोई बाज़ाब्ता बयान सामने नहीं आया, ताहम जंगली हयात के कारकुनों और शहरियों ने महकमे जंगलात और मुकामी पुलिस से मुतालबा किया है कि इस शख्स की फौरी शिनाख्त की जाए और इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। ऐसे ही अहम और ख़ास खबरों के लिए एम न्यूज़ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी ज़रूर करें।